बांस कितने दिन में पैदा होता है, सुनकर दिमाग हिल जाएगा। दोस्तों, जब भी सबसे तेज उड़ने वाले पक्षी का नाम आता है तो बांस का नाम सबसे ऊपर आता है। बांस को आसमान का शिकारी पक्षी भी कहा जाता है और यही इसकी पहचान है। बांस के बारे में आपको इंटरनेट पर बहुत अनोखी और गूढ़ी बातें जानने को मिल जाएंगी। आज हम आपको बांस के बारे में एक ऐसा रहस्य बताएंगे जिसे सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा। हालांकि बांस का यह रहस्य बहुत कम लोगों को पता है। दोस्तों, इंटरनेट पर प्राप्त रिपोर्ट के अनुसार बांस सिर्फ 28 से 32 दिन में अंडे से बाहर आ जाते हैं। करीब 20 वर्ष तक बांस जीवित रहता है, मगर कैद में ये थोड़ा लंबा जीते हैं।